Good morning, my dear student. Today we will read your class 12th history chapter 11, Mahatma Gandhi and the National Movement, Civil Disobedience and Beyond. My dear student, if you have remembered my previous class where I have already discussed about the life of Mahatma Gandhi and their struggle, what they did in South Africa and how can he became the prominent leader of India. Dear student, today I will summarize what I have taught you in my previous class. My dear student, it is a very interesting story about Mahatma Gandhi. If you have remember, then I told you about Mahatma Gandhi. And when I was discussed their life and their struggle, their study, their education, it is very much clear that Mahatma Gandhi was a very common man during starting time. He was aware about the actual problem of the human beings. He was also aware that India was a slave country as well as South Africa, what it felt. My dear student, Mahatma Gandhi ka jeevan charit ek mahatvapurna aur pradaayi hai. It was most admirable and appreciated. इट मीन्स वॉट आई एम टेलिंग यू कि महात्मा गांधी के बारे में बात करते हुए कहा था कि किस तरीके से वो 1883, 1888, 1891, 1893 and then after 1901 and 1950. These are the dates. I think there is no again explain about that. If you have remembered my previous class where I already discussed about that. The importance of that date, which I am telling here. My dear student, यहाँ पे आपने जो मैंने कई सारे डेट्स बताए, मैंने एक आपको बताया था कि आपको याद होगा कि महात्मा गांधी बैरिस्टरी की पढ़ाई करने के लिए लंदन गए, इनर टेम्पल स्कूल में दाखिला लिया और फिर 1891 में बैरिस्टरी अपनी पूरी की. बैरिस्टरी के पहले अगर उनकी लाइफ देखें, बचपन की, चाइल्डहुड एरा की, 13 इयर्स ओल्ड में उनकी शादी कस्तूरबा गांधी से हो जाती है. बाल विवाह होता है इनका, चाइल्ड मैरिज. महात्मा गांधी की चाइल्ड मैरिज हुई थी और फिर बचपन में 18 इयर्स की आयु को पूरा करते करते ये एक बच्चे के पिता बन चुके थे. फिर ये लंदन जाते हैं, बैरिस्टर की पढ़ाई करते हैं, पास करते हैं और भारत आते हैं. भारत आने के बाद इन्हें बैरिस्ट्री में पूरा मन इनका न लगा. आई मीन टू से दैट ही वाज नॉट सक्सेस इन द ऑक्यूपेशन ऑफ बैरिस्ट्री एंड ही फेल्ड दैट दिस ऑक्यूपेशन इज नॉट सुटेबल फॉर हिम. बट देर वर सो मेनी प्रेशर ऑन हिम सो ही कैन नॉट सडनली लीव. एंड during the time Dada Abdullah and their factories called him for kya karne ke liye, apne case ko ladne ke liye Dakshin Africa mein bulaya. Dakshin Africa Gandhi pahunchte hain case ladne ke liye, lekin Gandhi Dakshin Africa pahunchne ke baad unki jo manosthiti hoti hai, dasha hoti hai Dakshin Africa ke logon ko dekh ke, especially black logon ko, especially Indians ko, how दे वॉज डिस्क्रिमिनेटेड, कैसे वो डिस्क्रिमिनेट किए जाते थे ब्रिटिशर्स के द्वारा, व्हाइट मैंस के द्वारा. गांधीवाज वॉट डिस आई मीन टू से दैट ही वॉज डिस्पेयर हैविंग सीन द कंडीशन ऑफ द इंडियंस एंड द ब्लैक पीपुल्स. दे हैव नो राइट, दे वर ट्रीटेड एज जस्ट लाइक इंसेक्ट्स, इवन देयर नेसेसरी नीड्स राइट टू लाइफ ऑल्सो नॉट फॉर the natives and the black people in South Africa. Mahatma Gandhi decided, once incident which I want to share with you and I have already taught you in my your previous class, the story of Mahatma Gandhi when he traveled in a train, Durban to Pretoria. He was taken the first class pass, but the pass which was first class
he was legal authority to sit in the first class bogie, but suddenly the station of St. Maritzburg, where the white men entered in their bogie and with the help of police he kicked out. चलती ट्रेन से उन्हें बाहर फेंक दिया गया। ये घटना गांधी के जीवन पे अटूट असर डाली। गांधी वाज डिसाइडेड दैट एट एनी रेट एट एनी कास्ट आई विल फाइट फॉर द इंडियंस एंड ब्लैक पीपल हु लिव्ड इन साउथ अफ्रीका। ड्यूरिंग द केस ऑफ दादा अब्दुल्ला एंड देयर फैक्ट्रीज गांधी स्टेब्लिश द नटाल आश्रम, नटाल कांग्रेस, फोनिक्स आश्रम, टालस्टाय फार्म एंड वेयर द कॉलिन बाख एंड सच टाइप ऑफ अदर्स दे वर ट्रूली फ्रेंड एंड दे प्रोवाइड द वेरियस फैसिलिटी फॉर गांधी टू फाइट अगेंस्ट ब्रिटिशर्स फॉर देयर आई मीन टू साउथ अफ्रीकन्स फॉलोअर्स एंड पीपल्स। एंड आई ऑल्सो इन्फॉर्म यू दैट द पैसिव रेजिस्टेंस एक्ट एंड द एशियाटिक मैरिज एक्ट दैट वॉज टोटली डिस्क्रिमिनेटेड एक्ट विच वॉज इम्पोज बाई द ब्रिटिशर्स इन साउथ अफ्रीका दैट हैज टोटली बैंड। आई मीन टू से दैट द पॉइंट्स द लीगल पॉइंट्स विच वॉज वॉट गांधी के द्वारा प्रस्तुत किए गए और गांधी ने इन चीजों को भली प्रकार से ये बात प्रूव किया कि दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले लोगों के साथ जो अत्याचार व्यवहार जो हो रहे हैं वो खत्म होने चाहिए, समाप्त होने चाहिए। गांधी गए थे दक्षिण अफ्रीका 3 महीने के लिए। आई मीन टू से दैट गांधी डिडेंट नो अबाउट दैट हाउ मच टाइम्स ही हैव टू स्टैंड इन साउथ अफ्रीका। दे वेंट देयर ओनली 3 मंथ्स बट दे एक्सपेंड देयर 21 ईयर्स ऑफ देयर लाइफ इन साउथ अफ्रीका and fought for the native peoples and black and Indians in South Africa against white men. In Africa, he uses their important weapons, Satyagraha. In Satyagraha, I mean to say the recording of Satyagraha, there are 2 words I have also explained in your previous class, Satya and Agra, truth and demand. Truth for demand, that is called Satyagraha. This was used by Mr. Gandhi. Satya and Ahimsa, non-violence and truthness. There was also their weapons they used there. And the practices Satya, Ahimsa, Satyagraha was success. At last, what we have seen, that Britishers in South Africa, they decided that we have to give some privileges for their peoples. Why? Because Mr. Gandhi uses the legal way to protest the British Empire. He wrote the various letters to Queen Elizabeth and their cabinets that you are telling us that you are more civilized community, people, ethnic groups, but what you are doing here, I mean to say that Mr. Gandhi asked question to British Empire. If you are civilized, then how can it possible that what you are doing here? Aap yahan kya kar rahe? What you are doing here? Why the peoples they were suffered that type of problems? Why they were treated as insects? Why they were treated as wild? Why their rights not given by you? These type of all questions asked by Mr. Gandhi. And these are all practices, these are all fought which done by Mr. Gandhi in South Africa was very interesting. And what ये हमारे लिए एक प्रेरणादायी भी थी। गांधी दक्षिण अफ्रीका में इन सारी चीजों का प्रयोग किए, सत्य अहिंसा सत्याग्रह से उन्होंने इसका यूज किया और उन्हें इस बात की जानकारी हुई कि यह एक सबसे अच्छा हथियार है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ने का। गांधी जी इसमें काफी हद तक सफल भी हुए। दक्षिण अफ्रीका में एशियाटिक मैरिज एक्ट समाप्त कर दी गई, पैसिव रेजिस्टेंस एक्ट पे कुछ प्रिविलेजेस दिए गए और इस तरह के तमाम सारे जो डिस्क्रिमिनेटिव एक्ट थे उसमें ब्रिटिश एम्पायर ने, आई मीन टू से दैट व्हाइट मैन्स पीपल्स ने बोला, दे
प्रॉमिसेस दैट वी विल गिव सम प्रिविलेजेस, उन्होंने प्रॉमिस किया कि हम कुछ प्रिविलेजेस देंगे। जहां पे दक्षिण अफ्रीका में कुछ भी नहीं था वहां पे एक इतनी सारी छूट मिल रही थी, ये अपने में एक यूनिक बात थी। सभी लोगों ने गांधी को हाथों हाथ लिया, गांधी की लोकप्रियता बढ़ने लगी, गांधी की लोकप्रियता का असर भारत में भी सुनाई देने लगा। अब भारत भी उसमें गुलाम था। व्हाट आई एम टेलिंग अबाउट दैट द टाइम पीरियड ऑफ 1893 टू 1901 एंड 1915, दिस वॉज वेरी लॉन्ग पीरियड एंड द प्रैक्टिस वर डन बाई मिस्टर गांधी इन साउथ अफ्रीका दैट वॉज नोन बाई इंडियंस ऑल्सो। द इंडियंस फेल्ट दैट मिस्टर गांधी दैट वॉज वॉट द मिरेकल लीडर, विदाउट एनी वेपन्स दे फॉट अगेंस्ट ब्रिटिश एम्पायर एंड दे वॉट ऑब्टेन्ड देयर डिमांड्स, आई मीन टू से दैट देयर राइट्स, उन्होंने उन चीजों को प्राप्त किया, उन लोगों को उनके अधिकार दिलाए जिसकी उन्होंने मांग की। वन मोर थिंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट विच आई वॉन्ट टू शेयर विथ यू दैट वॉज द रस्किन बॉन्ड अन टू द लास्ट देयर बुक, गांधीज फेवरेट बुक। गांधी ऑल्सो इन्फ्लुएंस द स्टोरी ऑफ टॉलस्टॉय, कॉलिन बार्क्स स्टोरी एंड द वेरी मच इन्फ्लुएंस्ड गांधी द बुक होली बुक भगवत गीता। दे बिलीव इन द प्रिंसिपल ऑफ कर्म, कर्म कर्म वॉज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एवरी ह्यूमन बींग्स, ही ऑलवेज एम्फसाइज ऑन दैट। और गांधी ने यहां पे नॉन वायलेंस की जो पॉलिसी शुरू की वो काफी इंपॉर्टेंट थी। गांधी सक्सेस इन देयर आइडियाज एंड आइडियोलॉजी। इन गांधी 1901 फर्स्ट टाइम व्हेन दे रीच्ड इन कलकत्ता सेशन, कांग्रेस सेशन, दैट वाज 17th सेशन ऑफ कांग्रेस विच वाज हेल्ड इन कलकत्ता एंड प्रेसिडेंट ऑफ दैट सेशन वाज जिनसा वाचा। गांधी वाज गिवन द 3 मिनट्स फॉर addressing the peoples. Gandhi what come up on the stage, why? But it was very strange matter with Gandhi. Gandhi also explained their personal experience in their autobiography My Experiment with Truth, that when I was reached on the stage I was totally unable to speak some words. Why? Because कहते लिखते हैं कि मेरी जबान लड़खड़ाने लगी, मेरा शरीर कांपने लगा और मेरे हाथ में जो मैंने पेज लिया था पढ़ने के लिए वो उसमें क्या लिखा है मुझे दिख नहीं रहा था, मेरी स्थिति बड़ी ही खराब हो गई थी। इट मीन्स गांधी एक्सप्लेन दैट ही वॉज नर्वस व्हेन ही रीच्ड ऑन स्टेज टू एड्रेस द कवर पीपल्स। व्हेन ही वॉज स्टार्टेड टू स्पीक सम वर्ड The bell has rung. I mean to say, team के समय ओवर हुआ, गांधी नीचे उतर गए। This was the first experience in India. I mean to say, गांधी के लिए। But when Gandhi reached after a long war in South Africa and he discussed the points, what कि किस तरीके से गांधी ने उसका, किस तरीके से गांधी ने अपने अंदर की इस इमेच्योरिटी को दूर किया, किस तरह से गांधी एक लीडर के रूप में नेशनल पॉलिटिक्स में दिखाई देते हैं। ड्यूरिंग 1950 व्हेन ही रीच इंडिया द कांग्रेस एंड द एवरी पीपल्स ऑफ इंडिया दे वांट दैट गांधी लीड देम, गांधी लीड द नेशनल मूवमेंट ऑफ इंडिया, एवरीवन वांट, बट गांधी डिनाइड। गांधी टोल्ड एवरीवन दैट व्हेनेवर आई विल नॉट व्हाट आई विल नॉट इन्फ्लुएंस द पॉलिसीज ऑफ आई विल नॉट इन्फ्लुएंस इफेक्ट द पॉलिसी ऑफ कांग्रेस आई विल नॉट ज्वाइन कांग्रेस, मैं कांग्रेस ज्वाइन नहीं करूंगा। उन्होंने कहा जब तक मैं अपनी नीतियां मेरे विचार से कांग्रेस को मैं प्रभावित नहीं कर लेता तब तक मैं कांग्रेस ज्वाइन नहीं करूंगा। बट इफ यू मल्टी ऑब्जर्व अबाउट दैट स्टेटमेंट एंड द गांधीज व्यू दैट वाई ही वॉज नॉट वॉन्टेड टू ज्वाइन कांग्रेस, because the two prominent leader who was alive there, first Lokman Balya Gangadhar Tilak and N.P. Besant, the Home Rule League that was started 1916
Gandhi raised in 1915, and they had seen that Home Rule League. The league, which was started by Tilak, March 1916, it was very famous. According to Home Rule League, the national leaders, I mean to say the Lokman Tilak, they wanted that the Britishers provide them some autonomous power. Britishers provide them some rights for the rule in their country. I mean to say that ki Bharatiya Neta Home Rule League mein ye chahte the ki unhein bhi shasan mein hissedari mile. Wo bhi shasan ka ek hissa bane. Shasan ke ek part ke roop mein hua hai. इसी को सितंबर में यानी बेसेंट ने भी होम रूल अपना चलाया. इन दोनों की होम रूल लीग में तिलक का होम रूल अधिक महत्वपूर्ण था, अधिक पावरफुल था, ऑर्गेनाइजेशनल पावर ज्यादा थी. तिलक के होम रूल लीग में देश के सारे एक्सट्रीमिस्ट लीडर ज्वाइन किए और बेसेंट यानी बेसेंट के लीग में दो महत्वपूर्ण लीडर आई मीन जवाहरलाल नेहरू और जिन्ना दोनों ने बेसेंट के लिए ज्वाइन की. बहरहाल मूवमेंट चला, डिमांड की गई. इस डिमांड का असर ब्रिटिश एम्पायर पे पड़ा. 1919 मॉन्टेग्यू चेम स्पोर्ट सुधार, 1919 में मॉन्टेग्यू चेम स्पोर्ट सुधार आया. मॉन्टेग्यू चेम स्पोर्ट सुधार में जिसे इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट भी कहा जाता है, मॉन्टेग्यू चेम स्पोर्ट सुधार में भारत को ड्यूअल एडमिनिस्ट्रेशन का राइट्स दे दिया गया. द्वैत शासन प्रणाली भारत में स्वीकार कर दी गई. इट मीन्स इंपॉर्टेंट बिंदुओं को छोड़ करके बाकी सारे चीजें भारतीयों को चलने के लिए दे. आई मीन व्हाट आई हियर आई वांट टू क्लियरिफाई विद यू दैट इकोनॉमी, सिक्योरिटी, फॉरेन पॉलिसीज, कम्युनिकेशंस एंड फेमाइन दैट वॉज इन हैंड ऑफ द गवर्नर एंड गवर्नर जनरल काउंसिल एंड अदर्स लाइक म्युनिसिपालिटीज, लाइक हेल्थ, लाइक द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन दैट वॉज गिवेन इन द हैंड ऑफ द नेटिव पीपल्स. दैट वॉज द मॉन्टेग्यू चेम स्पोर्ट रिफॉर्म विच वॉज डन बाई ब्रिटिशर्स इन इंडिया ड्यूरिंग 1919. बट बिफोर 1919 द सम इंसिडेंट्स हैपेंड लाइक द फार्मर मूवमेंट. Farmer movement, it means what happened in 1917, what happened in 1916, what happened in 1918, and their result. These were the incidents which believed the Indian people that Gandhi was a miracle leader. If Gandhi leads us, then we will free from Britishers. But before start that moment, I would like to inform you that the first speech which was given by Mr. Gandhi in India, I hope you have remembered that speech where Mr. Gandhi, what Mr. Gandhi was invited in BHU, their opening ceremony. In BHU, there were the various leaders raised their dress, their culture that was totally different from the native Indians. Mostly they were prosperous people. But Mr. Gandhi, they minutely observed them. Mr. Gandhi decided that I will give the very, I mean to say that having listened the every speech in that ceremony, Mr. Gandhi given the very different speech. Which type of a speech? Here, you have never forget that ceremony was the BHU open ceremony. But Mr. Gandhi, when he was invited to address the common people, Mr. Gandhi decided, it is very strange that when Gandhi, when his term come to speak, Gandhi charged the Indian elites with a lack of concern for the laboring poor, the opening of the BHU.
he said, was certainly the most gorgeous soul. But he worried about the contrast between the Radhili and bedecked the nobleman presented and the millions of the poor Indians who were absent. Gandhi told that the privileges invitees that there is salvation for the India unless you strip yourself of this jewelry and hold to trust for your countrymen in India. There can be no spirit of self-government about us. He went on. If we take away or allow others to take away from the present almost the whole of the result of their labor, our salvation can only come through the farmers. Neither the lawyer, nor the doctors, nor the rich landlords and going to sense it. The opening of the BHU was the occasion for the celebration, making as it did the opening of the masterless universities. The sustained by Indians' money and Indian invitees. But rather than adopted a tone of self, the congratulations, Gandhi chose instead to remind those presented of the peasants and workers who constituted the majority of the Indian population, yet were unreputed in the audience. Gandhi's speech at Varanasi in February 1960 was at one level merely a statement of fact, namely that Indian nationalism was an innate phenomena, a certain of lawyer and doctor and landlords, but another level it was also statement of intent. The first public announcement of Gandhiji's own desire to make Indians representative of the Indian people as whole. In the last month of that year, Gandhi was presented with the opportunity to put the percept to praxis at the annual Courage held in Lucknow in December 1916. He was approached the peasants of the Champaran in Bihar, who told him about the treatment of peasants by British indigo planters. I hope you are getting what I am telling you. I hope you can easily understand that what Gandhi speak in the opening ceremony of BHU. Gandhi clearly explained himself that he was not here for the rich people, prosperous people and such type of others. Gandhi also taunting on the people who presented there. They were mostly elites, they were prosperous, their dress, their ornaments, that was totally different. No one representative of the peasants, no one representative of the workers was in the opening ceremony. When the term of Gandhi came to speak, Gandhi charged the Indian elite with a lack of concern for the laboring poor. The opening of the BHU, he said, was carefully most gorgeous show, but he worried about the contrast between the richly begged nobleman, peasants and the millions of poor Indians who was absent. Gandhi told that the privileged invitees that there is no salvation for Indian unless you strip yourself of the jewelry and told the trust to your countryside in India. There can be no spirit of self-government about us. He went on, if we take away or allow others to take away for the peasants almost the whole of the result of their labor, our salvation can only come through the farmer. Neither the lawyer, nor doctor, nor the rich landlords
and going to the secure it. I hope you are getting what I am telling you. Gandhi represented himself in that ceremony that he was the actual representative of the workers and peasants. Gandhi told the rich persons that why you are, of course your race is different, of course your culture that is totally different. For the poor peoples, but you have never forget that क्या होगा, आपको ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि जो देश में हमारी मुक्ति, देश की मुक्ति तभी होगी जब किसको लाभ पहुंचेगा. कहते हैं कि हमारी मुक्ति केवल किसानों के माध्यम से ही हो सकती है, या न तो वकील, न डॉक्टर, न जमींदार इसे सुरक्षित रख सकते हैं. गांधी का ये स्पीच कई सारी सूचनाएं देता है. इट मीन्स इफ यू विल माइनोरिटी ऑब्जर्व द स्पीच, गांधी क्लियरली एक्सप्लेन दैट वी हैव टू नॉट ओनली अवेयर, वी हैव टू डू समथिंग फॉर आवर पीजेंट्स, आवर कॉमन पीपुल्स. वेन एवर दे विल नॉट अवेयर द मीनिंग ऑफ द नेशनल I mean to say that meaning of nation, and if they have no rights, how can they fight for their nation? कैसे वो लड़ेंगे? It is a very strange. जब गांधी जी को बीएचयू में बोलने की बारी आई, उन्होंने मजदूर, गरीबों की ओर ध्यान न देने के कारण भारतीय इलीट क्लास को आड़े हाथों लिया. उन्होंने कहा कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना निश्चय ही बहुत ही शानदार है, किंतु उन्होंने वहां धनी व सजे सौरे भद्रजनों की उपस्थिति और लाखों गरीबों भारतीयों की अनुपस्थिति के बीच की जो डिफरेंसेस थे उनको उन्होंने पॉइंट आउट किया, उनको उन्होंने देखा, उस पर उन्होंने अपनी चिंता व्यक्त की. गांधी जी ने विशेष सुविधा प्राप्त जो इन्वाइटीज थे से कहा कि भारत के लिए मुक्ति तब तक संभव नहीं है जब तक कि आपको इन इलंक, जब तक कि आपने जो ये अर्नामेंट्स पहने हैं, जब तक आपने अपने को ये सजाया है, ये चीजें आप नहीं छोड़ देंगे. कहने का सेंस ये, गांधी कह रहे थे कि भारत की मुक्ति तब तक नहीं हो सकती जब तक इन विशेष सुविधाओं को आप, इन विशेष अलंकरणों से आप अपने को मुक्त कर लेंगे. जब तक आप इसे अपने से मुक्त नहीं करेंगे, इन्हें भारत के हम वतनों, भारत के अपने लोगों के लिए, उनकी भलाई में नहीं लगा देंगे, तब तक हमारे देश के लिए स्वशासन का कोई मतलब नहीं है. देयर इज नो मीनिंग ऑफ व्हाट सेल्फ एडमिनिस्ट्रेशन, स्पिरिट ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट, देयर इज नो मीनिंग. कहते हैं कि वे कहते गए कि हमारे लिए स्वशासन तब तक कोई अभिप्राय नहीं जब तक कि किसानों से उनके श्रम का लगभग संपूर्ण लाभ स्वयं अथवा उन्हें लौटाने को ले लेने की अनुमति देते रहेंगे. हमारी मुक्ति केवल किसानों के माध्यम से ही हो सकती है, ये न तो वकील, न डॉक्टर और न जमींदार इसे सुरक्षित रख सकते हैं. इस प्रकार बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना के उत्सव के अवसर पर, क्योंकि यह भारतीय धन और भारतीय प्रयासों से संभव एक राष्ट्रवादी विश्वविद्यालय की स्थापना का द्योतक था बीएचयू, लेकिन गांधी जी ने स्वयं को बधाई देने के सुर में सुर मिलाने की जगह लोगों को उन किसानों और कामगारों की भलाई के लिए याद दिलाने का एक अच्छा महत्वपूर्ण अवसर समझा जो उस भारत में है. भारतीय जनसंख्या का जिनका अधिकांश हिस्सा है, इनके लिए गांधी ने इस मंच पर बात की. अगर एक दृष्टि से देखें तो फरवरी 1916 में बनारस में गांधी का भाषण, गांधी का स्पीच, आई मीन टू से दैट व्हाट आई वांट टू टेल यू दैट कि कहते हैं कि इट वाज आल्सो अ स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट, द फर्स्ट पब्लिक अनाउंस ऑफ गांधी जी can desire to make Indians representative of the Indian people as a whole.
कहते हैं कि इस तरह का देखें तो ये क्या कहता है, कहता है कि वास्तविक तथ्य यह है कि गांधी का ही उद्घाटन वाद था, अर्थात भारतीय राष्ट्रवाद वकीलों डॉक्टरों जमींदार जैसे विशिष्ट वर्गों द्वारा निर्मित था। लेकिन दूसरी दृष्टि में देखा जाए तो उस वक्तव्य उनके जो स्टेटमेंट थे उन्होंने अपनी मनसा जाहिर की थी कि भारत का राष्ट्रवाद भारत में नेशनलिज्म का विकास तब तक नहीं हो सकता जब तक इसमें भारतीय लोगों की भागीदारी नहीं होगी, भारत के कॉमन पीपुल की भागीदारी नहीं होगी, पीजेंट्स और पुअर पीपुल की भागीदारी नहीं होगी। गांधी जी की स्वयं की इच्छा प्रथम सार्वजनिक उद्घोषणा यह भी हो चुका था। इसी वर्ष के अंतिम माह में 1916 के दिसंबर मंथ में गांधी जी ने अपने नियमों को व्यवहार में लाने का अवसर मिला, गांधी जो चाहते थे उन्हें भारत में करने का अवसर मिला। दिसंबर 1916 में लखनऊ में हुई जो वार्षिक कांग्रेस थी में बिहार के चंपारण से आए एक किसान, किसान का नाम राजकुमार शुक्ल था, उन्होंने गांधी से नील उत्पादकों द्वारा किसानों के प्रति किए जाने वाले कठोर व्यवहार के बारे में गांधी को अवगत कराया। उन्होंने ये बात बताई, आई मीन टू से दैट एंड ही वाज अप्रोच्ड बाय द पीजेंट्स फ्रॉम चंपारण इन बिहार हु टोल्ड हिम अबाउट दैट हरास ट्रीटमेंट ऑफ द पीजेंट्स बाय ब्रिटिश इंडिगो प्लांटर्स। That was the very golden time for Mr. Gandhi to prove himself in India, to present himself as a representative of the poor and peasants. And Gandhi accepted that. We will read in our next video what happened in Champaran, Kheda, Ahmedabad, and then after we will read the Khilafat and the non-cooperation movement. Aaj ke liye itna hi. Next video mein phir milenge. Goodbye and take care.